वह चिड़िया का कविता का तीसरा पद। वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है, मुझे नदी से बहुत प्यार है। कवि कहता है कि चिड़िया जो सोच रही है या कह रही है अपने इस अंतिम पद में, कवि कहना चाहते हैं कि यह नीले पंखों वाली जो छोटी सी चिड़िया अत्यंत साहसी प्रतीत होती है और गर्वीली भी, क्योंकि यह चिड़िया छोटी होने के बाद भी उफनती हुई नदी के ऊपर से जल रूपी मोती ले आती है, अर्थात जल से अपनी प्यास बुझा लेती है। अर्थात उसे अपनी प्यास बुझा लेती है और नदी से और उसके जल से भी बहुत प्यार करती है। कहने का तात्पर्य वह अन्न के रस स्वयं लेती है, खाती है, किसी का सहारा नहीं लेती है, आत्मनिर्भर है। वह नदी का पानी भी स्वतः ले आती है और स्वयं अपने चोंच में भर के पीती है। वह किसी की सहायता नहीं लेती है। कहने का मतलब इस पाठ से कवि यह बताना चाहता है, यह सीख देना चाहता है कि हमें परजीवी नहीं होना चाहिए, किसी पर आश्रित नहीं होना चाहिए, हर काम माता पिता के सहारे नहीं छोड़ना चाहिए। हर छोटी छोटी काम के लिए माता पिता के ऊपर आप अगर इस तरीके से बने रहेंगे तो बोझ के रूप में हो, जो यह उचित नहीं है। व्यक्ति को हमेशा आत्मनिर्भर होना चाहिए। इस पाठ से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें कोई भी कार्य कोशिश करना चाहिए, सीखना चाहिए और कम से कम सहयोग लेना चाहिए। कवि हरिवंश राय बच्चन ने कहा है अग्निपथ कविता में कि किसी से सहायता मांग मत, मांग मत, मांग मत, लथपथ, जब तक तेरी मंजिल न मिल जाए तब तक तू चलते रह। कोई तुझे आश्रय देने के लिए कहता है तो भी उसका आश्रय मत ले, जब तक कि अपने लक्ष्य को नहीं। चिड़िया भी ठीक उसी प्रकार से है, वह किसी का सहायता नहीं लेती है। उसे एकांत प्रिय है। क्यों एकांत प्रिय है? वह नदी ही उसको क्यों प्रिय है? अन्न से उसको क्यों प्यार है? क्योंकि उसे उसके भूख मिटती है, नदी से प्यास बुझती है। तो इसके लिए किसी की वह सहायता नहीं लेती, स्वयं अपना काम करती है। इसलिए हम विद्यार्थियों को यह ध्यान रखना चाहिए कि अपना काम अधिक से अधिक अपने सामर्थ्य के अनुसार स्वयं करना चाहिए।